not a game, it's a rich thing. नमस्कार दोस्तों, जॉन डियर ट्रैक्टर्स जाने जाते हैं उसके आधुनिक तकनीक, ताकतवर इंजन और एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस के लिए। पर दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जॉन डियर ट्रैक्टर में टोटल कितने ट्रैक्टर मॉडल्स अवेलेबल हैं, वो भी भारत में? तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। समय बहुत कीमती है, जानते हैं हम। सही जानकारी कम समय में पहुंचाएंगे हम हैं ट्रैक्टर फॉर एवरीवन। पिछले कई दशकों से जॉन डियर ट्रैक्टर ने भारतीय किसानों के लिए कई ट्रैक्टर मॉडल्स और ट्रैक्टर सीरीज लॉन्च की है। ट्रैक्टर सीरीज की बात करें तो इसमें शामिल है जॉन डियर डी सीरीज ट्रैक्टर्स, जॉन डियर ई सीरीज ट्रैक्टर्स और स्पेशलिटी ट्रैक्टर्स। जॉन डियर डी सीरीज में शामिल है 36 से 50 एचपी के 14 ट्रैक्टर्स। जॉन डियर ई सीरीज में शामिल है 50 से 74 एचपी के 8 ट्रैक्टर्स और स्पेशलिटी सीरीज में जॉन डियर के 3 ट्रैक्टर्स हैं, वो भी 28 से 35 एचपी कैटेगरी में। जॉन डियर के डी सीरीज में शामिल है जॉन डियर 5036 टू व्हील ड्राइव, जो 36 एचपी इंजन पावर का ट्रैक्टर है। जॉन डियर 5105 जो टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव में अवेलेबल है और यह 40 एचपी का ट्रैक्टर है। जॉन डियर 5039 पावर प्रो जो एक 41 एचपी का ट्रैक्टर है और वो टू व्हील ड्राइव में अवेलेबल है। जॉन डियर 5042 पावर प्रो जो एक टू व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है, वो भी 44 एचपी की इंजन कैपेसिटी के साथ। जॉन डियर 5045D पावर प्रो जो एक 46 एचपी का ट्रैक्टर है और यह ट्रैक्टर टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव दोनों मॉडल में अवेलेबल है। जॉन डियर का 5045D गियर प्रो जो एक 46 एचपी का ट्रैक्टर है और ये भी टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव में अवेलेबल है। आगे है जॉन डियर का 5205 जो एक टू व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है 48 एचपी यानी 48 एचपी के साथ। जॉन डियर का 5050D जो सबसे ज़्यादा बिकने वाला ट्रैक्टर है और यह आता है पूरे 50 एचपी के साथ, वो भी टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव मॉडल्स में। और आखिरी में डी सीरीज में आता है जॉन डियर 5050D गियर प्रो जो एक 50 एचपी का ट्रैक्टर है और ये भी टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव में अवेलेबल है। तो अगली सीरीज की बात करते हैं तो इस 5E सीरीज ट्रैक्टर्स में शामिल है 5210 गियर प्रो जो एक 50 एचपी का ट्रैक्टर है, वो भी आता है टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव के साथ। जॉन डियर का 5310 पावरटेक जो एक बहुत ही ज़्यादा आधुनिक ट्रैक्टर है और यह आता है पूरे 57 एचपी के साथ और टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव के ऑप्शंस के साथ। अगला ट्रैक्टर है 5405 पावरटेक, यह भी एक बहुत ही आधुनिक ट्रैक्टर है और यह आता है टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव के ऑप्शंस के साथ, वो भी 63 एचपी कैटेगरी के साथ। और अगला मॉडल है 5E सीरीज ट्रैक्टर्स का जॉन डियर 5075 पावरटेक जो एक एसी कैबिन के साथ आने वाला ट्रैक्टर है और यह ट्रैक्टर है पूरे 74 एचपी का। इस ट्रैक्टर में भी आपको टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव के दोनों ऑप्शन मिलते हैं। अगले सीरीज की बात करने से पहले हमारी वेबसाइट tractorforeveryone.com जल्द ही लॉन्च होने वाली है, तो उसको ट्रैक्टर खरीदने या बेचने के लिए अगली सीरीज की बात करने से पहले हमारे चैनल ट्रैक्टर फॉर एवरीवन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अगली सीरीज है खास बागायत की खेती यानी हॉर्टिकल्चर फार्मिंग के लिए स्पेशलिटी ट्रैक्टर्स, वो भी जॉन डियर द्वारा। इस सीरीज में शामिल है 3028 EN मॉडल जो एक 28 एचपी का ट्रैक्टर है, 3036 EN मॉडल जो एक 35 एचपी का ट्रैक्टर है और 3036 EN मॉडल जो भी एक 35 एचपी का ट्रैक्टर है और यह ट्रैक्टर्स स्पेशलिटी ट्रैक्टर्स आते हैं 4 व्हील ड्राइव के साथ। तो इस प्रकार भारत में आपको जॉन डियर ट्रैक्टर्स के पूरे 25 मॉडल मिलते हैं, वो भी टू व्हील ड्राइव और 4 व्हील ड्राइव को मिलाने से। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसानों के साथ शेयर करें। आपके पास कौन सा ट्रैक्टर है ये हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले और इन्फॉर्मेशन से भरे वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।